अक्सर देखा होगा सड़कों पर लोग रिक्शे वाले को सीटी बजा के बुलाते हैं, ए रिक्शे वाले इधर आ। क्या कभी देखा है कि लोग हवाई जहाज को सीटी बजा के बुलाएं? 2 घंटे पहले जाकर के इंतजार करते हैं लोग एयरपोर्ट पर। जानते हो क्यों? क्योंकि एक रिक्शा बनने में 1 दिन लगता है, लेकिन एक हवाई जहाज बनने में 1 साल लगता है। आज अगर बनने में वक्त लग रहा है ना, तो घबराओ मत। जिस दिन बन जाओगे ना, लोग ऐसे ही 2 घंटे पहले इंतजार करेंगे आपके साथ बैठने के लिए। ये घबराओ मत, बनने में वक्त लगता है। और जो चीज मैंने 10 साल में सीखी, आज मैं आपको 1 मिनट में सिखा रहा हूं कि अगर आप अपनी ड्रीम लाइफ नहीं बनाओगे तो कोई और आपको उसकी ड्रीम लाइफ बनाने के लिए आपको काम पर रख लेगा। इसलिए जिंदगी किसी का इंतजार नहीं करती। हर रोज उठो और चाहे जो कुछ भी हो, जी जान से काम करो, अपनी सेहत का ध्यान रखो, क्योंकि अगर आप